वैलेंटाइंस डे आने ही वाला है तो इसीलिए मैंने बनाया ये सुपर डिलीशियस बीटरूट हार्ट पिज़्ज़ा एंड ट्रस्ट मी ये इतने टेस्टी बने थे कि आपके वैलेंटाइन को तो ये ज़रूर पसंद आएंगे। तो सबसे पहले गेहूं के आटे में नमक और बीटरूट की प्यूरी डालकर एक डो नीड करके इसे थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने देंगे। अब टमेटोज, कैबेज, कैप्सिकम, पनीर और बॉइल्ड कॉर्न में पिज़्ज़ा सॉस, टमेटो सॉस, ब्लैक सॉल्ट, ब्लैक पाउडर, चिली फ्लेक्स, ओरेगानो, पेरी पेरी मसाला डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड आवर पिज्जा फिलिंग इज रेडी। अब आटे की रोटी बनाकर इसे हार्ट शेप में कट कर लेंगे और गर्मा गर्म तवे पर दोनों तरफ से क्रिस्पी क्रिस्पी होने तक कुक कर लेंगे। ऊपर से ऐड करेंगे पिज्जा फिलिंग एंड इट इज रेडी। सर्व करेंगे गर्मा गर्म। थैंक यू फॉर वॉचिंग।